Hello guys, my name is Pushpendra and again I welcomes you on my YouTube channel UPPCL Aspirants। दोस्तों जैसे कि आप सब लोगों के कई लोगों के क्वेश्चंस आ रहे थे और क्वेश्चंस कुछ ऐसे थे जिनका मैंने अपने स्तर से जवाब देने की कोशिश की है लेकिन और अ, इन सवालों के जवाबों की मतलब एक जहाँ कन्फ्यूज़न मुझे लगता है तो वो कोशिश मैंने की है कि इनकी एग्जैक्टली एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मैं आयोग से ले सकूं। तो इसके लिए मैंने एक आरटीआई फाइल की है, तो उसका स्क्रीनशॉट भी मैं आपको अभी दिखा दूंगा। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि क्या ये क्वेश्चन थे जो आप लोगों के आ रहे थे आपके एग्जाम से रिलेटेड और वैकेंसी से रिलेटेड। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि सबसे पहला क्वेश्चन था दोस्तों कि अभी जो एग्जाम होना है असिस्टेंट अकाउंटेंट का, उसमें क्या सर पाइथन आएगा या सी लैंग्वेज आएगा? क्या उसमें लिब्रा भी आ सकता है? तो दोस्तों इसी के रिगार्डिंग मैंने सबसे पहला क्वेश्चन आयोग से पूछा है कि कि अभी आयोग इस एग्जाम के लिए कौन से सिलेबस को फॉलो करेगा? तो एक ओ लेवल के कौन से सिलेबस को फॉलो करने वाला है इस एग्जाम? साथ में दोस्तों मैंने एग्जाम के अलावा यूपीपीसीएल के भी लेखा लिपिक से संबंधित भी क्वेश्चन रेज किया है और साथ में उनसे पूछा कि एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के लिए जो भी टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें इंग्लिश की स्पीड एवोल्यूशन के लिए कौन-सा मेथड यूज़ होगा? स्टैंडर्ड मेथड और नॉन स्टैंडर्ड मेथड। यानी कि ग्रोस की स्ट्रोक मेथड अ, वो यूज़ करेंगे या फिर वर्ड काउंट बाय सेपरेटेड स्पेस। तो दोस्तों मैं आपको दिखा भी देता हूँ, जो मैंने एक आरटीआई फाइल की है, उसका स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये देख लीजिए, मैंने सबसे पहले इसमें इनको लिखा है कि थैंक यू सो मच फॉर गिव अस अ प्लेटफॉर्म टू रेज़ क्वेरी फॉर आवर राइट्स। सो आई एम प्रिपेयरिंग फॉर यूपीपीसीएल असिस्टेंट अकाउंटेंट एंड लेखा लिपिक एग्जाम एंड आई वांट टू नो अबाउट फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो सबसे पहला क्वेश्चन दोस्तों मेरा इसमें था इनसे कि आयोग ने जो रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया था, यह भी असिस्टेंट अकाउंटेंट का जो 2022 में आया, जिसका भी एग्जाम होना बाकी है, उसका सिलेबस कौन-सा वो फ़ॉलो करेगा? न्यू एंड लेटेस्ट सिलेबस ऑफ नीलेट ओ लेवल और ओल्ड सिलेबस ऑफ डोएक ओ लेवल। तो यहाँ थोड़ी-सी क्लैरिटी की ज़रूरत है, जिससे कि हम लोग अच्छे से आप लोग तैयारी कर सकें। और अगर एग्ज़ाम से मैं मान के चलता हूँ, अभी आज 4 मार्च है, अगर इसकी इन्फॉर्मेशन हमें 17-18 तारीख तक या 20 तारीख से पहले भी पता चल जाती, तब भी आपके पास, अगर आपको 5 दिन पहले भी पता लगता है, तब भी एटलीस्ट आपके पास कुछ तो टाइम होगा कि आप स्पेशली अटेंशन दे सकें या तो पाइथन को या फिर सी को। उसी तरह से एमएस ऑफिस या लिब्रे, एटलीस्ट आप बेसिक से ज़्यादा और ज़्यादा उसको पढ़ सकेंगे बचे हुए टाइम में। और अगर एग्ज़ाम थोड़ा-सा और 4-5 दिन लेट होता है, तो हो सकता है आपको 10 दिन भी मिल जाएँ, इन टॉपिक्स को पढ़ने के लिए। तो ये क्वेश्चन इसलिए पूछना ज़रूरी था कि ऐसा ना हो कि कुछ बच्चे अभी ज़्यादा ध्यान पूरा फ़ोकस सी पे भी करे हुए हैं या पाइथन पे किए हुए हैं और उन्होंने जो चीज़ें नहीं पढ़ी, वही चीज़ें एग्ज़ाम में देखने को मिल जाएँ। तो इसलिए ये क्वेश्चन पूछा गया। साथ में दोस्तों मैंने सेकंड क्वेश्चन जो उनसे पूछा है, देन नेक्स्ट क्वेश्चन कि हाउ मेनी वैकेंसीज़ आर अवेलेबल एट प्रेज़ेंट इन ऑल निगम कंपनीज़ ऑफ यूपीपीसीएल फॉर पोस्ट ऑफ लेखा लिपिक के लिए। लेखा लिपिक की जो भी वैकेंसी कितनी अवेलेबल हैं, इस पद कितने पद रिक्त हैं? और साथ में कि ये थर्ड क्वेश्चन था कि क्या आने वाले महीनों में इसका कोई नोटिफ़िकेशन हमें देखने को मिल सकता है? और अगर देखने को मिल सकता है तो कब? कब तक ये वैकेंसी आएँगी? ठीक है? तो वैकेंसी से रिलेटेड यही मैंने क्वेश्चन पूछा है। हालाँकि एक इन्फॉर्मेशन और यहाँ पे मैं आपको ऐड करना चाहूँगा, जो कि मेरे पर्सनल सोर्स से जो मेरे साथ में असिस्टेंट अकाउंटेंट या हम लोग ग्रुप में कनेक्टेड हैं। तो अभी सभी डिवीज़न से डेटा ये माँगा जा रहा है आयोग से कि कहाँ, किस डिवीज़न में, अलग-अलग फ़ील्ड में कहाँ पे कितनी वैकेंसीज़ हैं। और चाहे वो टीजी 2 हों या फिर असिस्टेंट अकाउंटेंट हों या फिर क्लर्क की हों, तो सारी वैकेंसीज़ का ब्यौरा अभी माँगा गया है लखनऊ से, जिससे कि आने वाले टाइम में और वैकेंसीज़ ये के नोटिफ़िकेशन आगे देखने को हमें मिल सकते हैं। तो अभी जो डायरेक्ट सोर्स हैं उनसे यही पता लग रहा है कि अभी वैकेंसीज़ की और डिटेल माँगी जा रही है। तो शायद आने वाले टाइम में हमें और वैकेंसीज़ चाहे लेखा लिपिक की हों, चाहे असिस्टेंट अकाउंटेंट की हों, चाहे टेस्ट 2 की हों, तो वैकेंसीज़ आपको आने को देखने को मिल सकती है। लेकिन उसके लिए अभी वेट कीजिए, फाइनली मैं एक बार जैसी और कन्फर्म न्यूज़ मिलेगी वो मैं आपको बता दूँगा। और लास्ट क्वेश्चन दोस्तों मैंने इसमें पूछा था कि कौन-सा टाइपिंग टेस्ट का इवैल्यूएशन मेथड कौन-सा यूज़ होगा? तो दोस्तों ये मैंने आरटीआई इसमें फ़ाइल किया है और साथ में मैं आप लोगों से भी कहना चाहूँगा कि अगर आप थोड़ा टाइम निकाल सकें,
तो आप गूगल पे जाके यूपी आरटीआई एप्लीकेशन में जाके आप भी एक फ़ाइल कर सकते हैं ये आरटीआई, जिससे कि सही इन्फॉर्मेशन अ, आप लोगों तक भी पहुँच सके। हो सकता है इसका रिप्लाई आने में टाइम लगे, लेकिन अगर कुछ और भी आप पूछना चाहते हैं आयोग से या किसी भी डिपार्टमेंट से यूपी के, तो आप इसके थ्रू पूछ सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। बाकी आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। एग्ज़ाम एक्सपेक्टेड रहेगा मार्च एंड में। बाकी अभी एग्ज़ैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको होली के बाद ही कुछ मैं दे पाऊँगा। गाइज़ अभी इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच गाइज़।